हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। तो आज हम जिस सेट के बारे में बात करने वाले हैं, जिस टीवी के जिस फॉल्ट के बारे में बात करने वाले हैं, ये है हमारा एक सोनी का 22 इंच का एलसीडी टीवी। इसमें आप देख सकते हैं हमारा पिक्चर तो पूरी प्रॉपर बन रही है, सब कुछ बढ़िया है, लेकिन इसमें जो हमारे सामने प्रॉब्लम है वो है साउंड का प्रॉब्लम। साउंड स्पीकर हमारे कनेक्ट हैं, तो इसमें हमने स्पीकर चेक कर चुके हैं, स्पीकर इसके चालू हैं, दूसरे स्पीकर भी हमने लगा के देख लिए हैं, तो स्पीकर का फॉल्ट नहीं है। इसमें फ़ॉल्ट अब हो सकता है हमारे साउंड आईसी का। अगर हमारे साउंड आईसी फॉल्टी है तो हम मार्केट में जो एक साउंड मॉड्यूल हमें एलईडीओं के लिए मिलता है वो हम लगा देंगे, और नहीं तो देखते हैं हम इसका ओरिजिनल सर्किट कोई, अगर साउंड आईसी इसकी ओके हुई तो हम इसके ओरिजिनल सर्किट को ही प्रॉपर रिपेयर करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसको, और फिर आपको जैसे कि तो दोस्तों ये आ गया हमारा मल्टीमीटर। इसको हमने कर दिया है वोल्टेज की रेंज पे, और ये हमारा ग्राउंड हमने लगा दिया है। तो अब जो सबसे पहली चीज़ हमारी साउंड के हमारे जो सॉकेट है इस पे वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं। जो साउंड का हमारा सॉकेट है इस पे आप देखते रहिएगा, ये एक पिन पे वोल्टेज नहीं आ रहे हैं, दूसरी पिन पे भी हमारे कुछ भी वोल्टेजेस नहीं आ रहे हैं, तीसरी पिन पे भी हमारे कुछ भी वोल्टेजेस नहीं आ रहे हैं, ये हमारी चौथी पिन पे भी कुछ भी वोल्टेजेस नहीं आ रहे हैं। तो दोस्तों फ़िलहाल कंडीशन को देखते हुए लग रहा है कि साउंड आईसी हमारी वर्क नहीं कर रही है। तो ये हमारा फ़िल्टर लगा हुआ है, यहाँ पे भी देखिए ये जो हमारी सोनी की साउंड आईसी है लगभग 15 से 18-20 वोल्ट के बीच में ऑपरेट होती है, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे वोल्टेज 2.5 आ रहे हैं। तो हो सकता है ये हमारा फ़िल्टर भी ख़राब हो, मे बी। यहाँ पे भी हमारे वोल्टेजेस आने चाहिए लगभग 15 से 20 के बीच में, लेकिन यहाँ पे भी 0.7 वोल्टेजेस आ रहे हैं। ये जो हमारी कॉइल लगी है यहाँ पे हमको अवेलेबल होना चाहिए लगभग 18-20 के वोल्टेज, लगभग 15 से 20 के बीच में, लेकिन यहाँ भी आप देख सकते हैं 2.5 वोल्टेजेस आ रहे हैं। तो जहाँ तक हमको अभी ये समस्या समझ आई है कि हमारी आईसी को सप्लाई ही प्रॉपर नहीं मिल रही है, तो मतलब हमारे सप्लाई साइड से ही सप्लाई कम आ रही है। तो चलिए देखते हैं इसको। साउंड की सप्लाई के लिए जो हमारे सप्लाई जहाँ से आते हैं, यहाँ पे हमने देखा कि 17 वोल्ट सप्लाई से तो प्रॉपर आ रहे हैं, सप्लाई से प्रॉपर आ रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे एक जंप लगा हुआ है, एक कॉइल, तो ये कॉइल से भी प्रॉपर वोल्टेज पास हो रहे हैं। तो अब इसके बाद हमारे वोल्टेजेस ये जाते हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्ट दिया है ये हमने, ये क्योंकि मैं अभी कुछ दिनों पहले ही मैंने यही सेम सेट एक रिपेयर करा था साउंड की प्रॉब्लम के लिए, तो यहाँ पे आ रहे हैं। तो ये हमारा एक लगा हुआ है रेजिस्टेंस दोस्तों, यहाँ पे भी वोल्टेजेस आ रहे हैं। तो ये तो हमारा वोल्टेजेस यहाँ भी आ रहे हैं, तो ये कॉइल पे भी आना ही चाहिए वो तो फिर, लेकिन एक सेकंड, ये देखिए दोस्तों, ये जो हमारी एक रेजिस्टेंस लगी हुई है इसके यहाँ पर इस साइड वोल्टेजेस आ रहे हैं, लेकिन हमारी रेजिस्टेंस के इस तरफ वोल्टेजेस नहीं आ रहे हैं। तो आपको मैं क्लियर करके दिखाऊंगा थोड़ा सा। ये जो हमारी रेजिस्टेंस है इसके यहाँ पे वोल्टेजेस नहीं आ रहे हैं, इस साइड आ रहे हैं, तो मतलब हमारी ये रेजिस्टेंस जहाँ तक है ख़राब है। तो आइए हम इसको डायरेक्ट करके देखते हैं क्या रिज़ल्ट आता है सामने, फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पर, हमारे पास 100 ओम की रेजिस्टेंस अवेलेबल थी, तो हमने यहाँ पे लगा दी है, और अब हम इसको चालू करके देखते हैं।
ये हमारे यहाँ पे हम लोग वोल्टेजेस चेक करते हैं, तो यहाँ आप देख सकते हैं ये 17 वोल्टेजेस आ गए हैं यहाँ पे इस साइड। और हमारी कॉइल पे भी ये हमारे यहाँ 15 वोल्टेज आ रहे हैं लोड के बाद। और हमारे कॉइल के इस साइड 12 वोल्ट्स आ गए हैं। और हमारे स्पीकर पे भी लगभग 6 वोल्ट, जो पहले 0 आ रहे थे, अब यहाँ पे 6 वोल्टेजेस आ गए हैं। चलिए आपको टीवी चला के दिखा देते हैं। ये देखिए टीवी हमारा आ गया है। और मैं आपको साउंड भी सुना देता हूँ। साउंड में थोड़ा बढ़ा देता हूँ टीवी से, ताकि मेरे दादाजी के हाथ का दाल तड़का खाओ। ये देखिए इनमें साउंड भी आ रहा है। जादू है हर उस हाथ में जिसमें है दोस्तों ये हमारा सेट ओके हो गया है प्रॉपर। ये हमारा साउंड, जो हमारा टीवी है, पूरा ओके हो चुका है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने टेक्नीशियन भाइयों के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।